हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल एसी टेक। वेल, आज की वीडियो का टॉपिक है कि आपके यूट्यूब के साउंड वर्क नहीं कर रहा है तो उसे कैसे रिकवर कर सकते हो। इसे करना बहुत इजी होता है। कभी कभी ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है कि आपके यूट्यूब का साउंड वर्क नहीं कर रहा है, तो मेजरली ये प्रॉब्लम तब क्रिएट होती है जब आपका यूट्यूब अपडेट ना हो। तो उसके लिए सबसे पहले आप अपना प्ले स्टोर ओपन करिए और फिर यूट्यूब सर्च करिए। उसके बाद चेकआउट करिए कि यूट्यूब अपडेट है या नहीं। जैसे कि यूट्यूब अपडेट नहीं है तो अपडेट पे टैप करके उसे अपडेट कर लीजिए। उसके बाद आप अपनी यूट्यूब पर जाइए और उस पर प्रेस करिए और जस्ट आप देख सकते हैं हाँ यूट्यूब का इन्फो शो हो रहा है, उस पर टैप करिए। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आइए और यहाँ स्टोरेज का ऑप्शन है, उस पर टैप करिए और क्लियर कैश कर लीजिए। सो इन्हीं स्टेप को फॉलो करके आप अपने यूट्यूब की वॉइस सही कर सकते हो। सो आई विश आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको आपकी प्रॉब्लम का सलूशन मिल गया होगा।